प्रत्येक शनिवार की तरह आज भी मुख्यमंत्री विद्यालय सुरक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत आपदा के बारे में जानकारी देनी है। हम जो बात बताने जा रहे हैं वो सब बात आप लोग जानते हैं, लेकिन जानबूझकर ध्यान नहीं देते हैं। ध्यान नहीं देने के कारण हम खुद परेशानी में आ जाते हैं। इस सप्ताह सुरक्षित शनिवार को विभाग द्वारा जो थीम दिया गया है वो है निमोनिया, सर्दी खांसी जुकाम, चर्म रोग जिसको कहते हैं, और आँख की बीमारी। ये सब बीमारियां हमारी असावधानी के कारण भी होती है। कुछ बीमारियां हैं जो अकस्मात हो जाती है, लेकिन ज़्यादातर बीमारियां जो है हमें अपने जीवन में सही ढंग से भोजन नहीं करने से भी होता है। हम वैसी चीज़ों को ज़्यादा खा लेते हैं जिसकी हमारे शरीर में आवश्यकता कम है। सबसे पहले हम लोग निमोनिया के बारे में जान रहे हैं कि निमोनिया की बीमारी खासकर छोटे बच्चों में होती है। छोटे बच्चों में बीमारी से लड़ने की क्षमता कम होती है, जिस कारण उसका असर उन पर पड़ता है। निमोनिया में आप देखिएगा कि जो छोटे बच्चे हैं उनको सांस लेने में दिक्कत हो जाती है। सर्दी जुकाम की वजह से सांस नली में सूजन हो जाता है, जिसके कारण उनको सांस लेने में दिक्कत होती है। और वो देखिएगा कि बच्चे जोर जोर से सांस लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन सांस में जितनी ऑक्सीजन उसको चाहिए वो उसको नहीं मिल पाती है। और ऐसी स्थिति में आप देखिए कि बच्चे को पंजरा मारने लगता है, धक धक ज्यादा करने लगता है। वो स्थिति जानलेवा होती है। उस स्थिति में हमें ऐद वैद इधर झाड़ फूक में नहीं जाना चाहिए। प्राथमिक उपचार के लिए हमें डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, स्वास्थ्य केंद्र जाना चाहिए, क्योंकि ऐसी स्थिति में बच्चे के मरने की संभावना बहुत ज़्यादा अधिक हो जाती है। तो जब ऐसी स्थिति हो, निमोनिया की स्थिति हो, सर्दी खांसी ज़्यादा आए, बच्चे का पांजर मारने लगे, उस स्थिति में हमें सावधानी बरतनी है कि जल्दी से हम उसको डॉक्टर के पास ले जाएं। और बच्चों में जो ये बीमारी होती है इसका कारण खास करके उसकी माँ होती है। उसके माँ को जब मौसम बदलने लगे तो ध्यान देना चाहिए कि हम वैसी चीज़ें, कोल्ड ड्रिंक या ठंडी चीज़ें, ठंडा फूड का प्रयोग नहीं करें। वैसा करने से माँ तो बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन जब वो बच्चा दूध पीता है और बच्चे के अंदर बीमारी से लड़ने की इम्यूनिटी क्षमता है वो कम होती है, जिसका असर उस पर पड़ता है। तो इन बातों का ध्यान दे करके हम निमोनिया से, सर्दी खांसी से बच्चों को बचा सकते हैं। और उसके बाद आता है चर्म रोग। चर्म रोग पहले के जमाना में, अभी जितना हम वर्क करते हैं, 20 वर्ष पहले हमारे पूर्वज उससे ज्यादा वर्क करते थे, 10 गुना वर्क करते थे, काम करते थे। अब 50 वर्ष पहले जाइएगा तो जितना हम अभी काम करते हैं उससे 20 गुना लोग काम करते थे और वो खाते थे। लेकिन आज हम खाने में कोई कमी नहीं करते हैं,
सारा फूड जो हमारे शरीर के लिए फायदेमंद होता है उसको हम खाते हैं, लेकिन काम नहीं करते, श्रम नहीं करते हैं, मेहनत नहीं करते हैं, शारीरिक मेहनत। पहले के जमाना में जितना लोग काम करता था वो काम अब नहीं हो पा रहा है। अब जानिए कि हम मोटरसाइकिल में तेल भराते हैं, 5 लीटर तेल भरा करके और लगा के घर में छोड़ देंगे तो वो खत्म होगा तेल? वो तेल खत्म नहीं होगा। उसी तरह से हम दूध भी खाते हैं, सब्जी भी खाते हैं, मांस भी खाते हैं, अंडा भी खाते, सारा चीज खाते हैं। और भौतिकी में, फिजिक्स में आपने देखा होगा या पढ़ा होगा कि ऊर्जा का न निर्माण होता है न विनाश होता है, ये ऊर्जा रूपांतरित होती है। तो भोजन के द्वारा जो ऊर्जा हमें मिल रही है उसका हम अगर उपयोग नहीं करेंगे तो वो हमारे शरीर के लिए लाभदायक लाभदायक नहीं होकर के नुकसानदेह होगा, और जिससे विभिन्न तरह की बीमारी होती है, उसमें चर्म रोग भी है। पहले के लोग अधिक मेहनत करते थे, अब लोग मेहनत करना छोड़ दिए। अब ट्यूबवेल से पानी भी लोग नहीं चलाते हैं, कपड़ा भी नहीं खींचते हैं, महिलाएं मसाला नहीं पीसती है। पहले हाथ वाला पंखा चलता था, अब वो पंखा चलाने की जरूरत नहीं है, लोग एसी में रहता है, पंखा मेरा बटन टीपा पानी भी आ गया। तो हम लोग जब ध्यान देंगे तो मालूम होगा कि आधे से अधिक बीमारियां जो अभी बढ़ रही है वो हमारे लाइफ स्टाइल के कारण है, और हम लग्जरी जीवन जीना चाह रहे हैं जिसके कारण विभिन्न बीमारियां होती है। पहले के जमाना में जिला में अस्पताल था, अनुमंडल में अस्पताल था, और वहाँ इक्का दुक्का लोग जो प्राकृतिक रूप से बीमार होते थे इलाज कराने जाते थे, भीड़ भाड़ भी नहीं रहता था। अब तो गांव-गांव में, मोहल्ले में हॉस्पिटल खुल गया है, अब वहाँ भी जाइएगा तो बहुत भीड़ रहता है। तो क्या कीजिएगा, ये हमारे लाइफ स्टाइल के कारण बीमारी बढ़ रही है। जब आपको डायबिटीज या हाइपोटेंशन या किसी तरह की बीमारी होती है तो सावधानी कम से कम ये बरतना है कि अपने खान पान पर ध्यान देना है। इतना ही खाना है जितना कि हम काम करते हैं, ज्यादा खाएंगे तो और हमारा स्वास्थ्य खराब होगा। तो चर्म रोग जो है ये होता क्यों है? हम जो खाते हैं और उस ऊर्जा को हम रूपांतरित नहीं करते हैं काम करके, इस कारण भी होता है। पहले ये बहुत कम होता था, अब जो है ये बीपी, शुगर और चर्म रोग की बीमारी आम बात हो गई है। इसको हम रोक सकते हैं, कम कर सकते हैं अपने खान पान में ध्यान देकर। आँख की भी बीमारी होती है। आप देखते हैं कि मौसम बदलने के साथ बड़े बूढ़े बच्चे सब में ये बीमारी हो जाती है। आँख लाल हो जाता है, उससे उजला उजला पानी गिरने लगता है। तो उस स्थिति में क्या करना है? चश्मा का उपयोग करिए, और चश्मा का उपयोग करिएगा और देखिएगा कभी एक आंख में है दूसरा आंख में नहीं है, तो ऐसा को ज्यादा मल के दूसरे आंख को नहीं छूना है। कम से कम दूसरे लोग इससे संक्रमित न हो, इसका ध्यान रखना है। और ऐसा अगर हम करेंगे तो अपना भी भला होगा, सबका भला होगा, देश का भला होगा, और सरकार द्वारा चलाया गया मुख्यमंत्री सुरक्षा कार्यक्रम सफल होगा। धन्यवाद।